નમસ્કાર મિત્રો સ્વાગત છે તમારી યુટ્યુબ ચેનલ વિદ્યાશાળામાં ધોરણ આઠની પાંચના હિન્દી વિષયના પાઠ નંબર પત્ર એક ડાયરી તેમનું સંપૂર્ણ સોલ્યુશન આપણે આ વિડીયોની અંદર જોઈશું તેમની સ્વ અધ્યયન પોસ્ટર પણ અહીં આપેલ છે જોઈએ તેમનો સારાંશ પણ અહીં આપેલ છે પ્રશ્ન નંબર એક અસહી વિકલ્પ કે સામને ચોરસ બોક્સમાં ખરા કાની શાન કીધે નંબર એક પત્ર લિખને વાલે કા પતા किस ओर लिखा जाता है बाई ओर नंबर बी अच्छा प्रदर्शन नहीं करने पर खाली जगह पत्र लिखा जाता है कार्यालय पत्र नंबर स्वास्थ्य अधिकारी को गंदगी के बारे में पत्र लिखा जाता है कार्यालय पत्र नंबर चार डायरी लेखन के लिए कौन सी विशेषता सही है वास्तविकता नंबर पांच पत्र लेखन के लिए कौन सी बात सही नहीं है पत्र अधिक लंबा होना चाहिए प्रश्न एक ब पत्र लेखन के संबंध से सही जोड़ मिलाइए जो ये नंबर एक मित्र को पत्र लिखते समय क्या संबोधन होगा प्रिय मित्र नंबर बे जन्मदिन की बधाई पर लिखा गया पत्र बधाई पत्र नंबर तीन प्रार्थना पत्र में संबोधन क्या होगा मान्यवर महोदय नंबर चार पुत्र विक्रेता को लिखा गया पत्र व्यवसायिक पत्र नंबर पाँच गुरुजी को लिखे पत्र में समाप्ति पर क्या लिखा जाएगा आपका आग्नकारी शिष्य जो यही प्रकार संबोधन किसको लिखा किसने लिखा किसके बारे में लिखा और पत्र लिखने वाला पता तुमने तमने आपेलु पेलो है निमंत्रण पत्र त्यार पीजु बधाई पत्र त्यार पे नंबर त्र आश्वासन पत्र नंबर चार प्रार्थना पत्र नंबर पांच अनुमति पत्र, नंबर छह कार्यालय पत्र, नंबर सात व्यवसाय पत्र प्रश्न भी और प्रश्नों के उत्तर लिखिए नंबर एक वीपीपी का मतलब क्या होता है वीपीपी यह डाक सेवा का एक तरीका है जिसमें पात्रकर्ता को पार्सल या पत्र प्राप्त करते समय उसकी कीमत का भुगतान करना होता है नंबर बी पत्र लेखन के लिए दो महत्वपूर्ण बातें लिखिए पत्र लेखन के लिए दो महत्वपूर्ण बातें नीचे दी गई हैं पत्र में बोलचाल की सरल भाषा का प्रयोग करना चाहिए पत्र में आवश्यक बातें ही लिखनी चाहिए नंबर तीन पत्र दूसरों तक कैसे पहुंचते हैं आजकल पत्र डाक कुरियर और ईमेल के माध्यम से एक दूसरों तक तो पहुँचते हैं नंबर चार पिन कोड नंबर लिखना बहुत जरूरी है क्यों अगर पत्र में पते के साथ पिन कोड लिखा होता है तो उसका सही गंतव्य तक तो जल्दी पहुँचना सुनिश्चित हो जाता है नंबर पाँच पिन नंबर का मतलब क्या होता है आपके गांव का पिन नंबर लिखें पिन कोड का पुराना पोस्टल इंडेक्स नंबर कोड है इसके हर नंबर का खास मतलब होता है छ अंकों के पिन कोड में पहला अंक एक खास क्षेत्र या राज्य को दर्शाता है दूसरा एवं तीसरा अंक मिलकर उस क्षेत्र को दर्शाते हैं प्रश्न बे ब डायरी के संबंधित प्रश्नों के उत्तर लिखे नंबर एक डायरी के लिए हिंदी में किन किन शब्दों का प्रयोग किया जाता है डायरी के लिए हिंदी में दैनदिनी दैनिकी आदि शब्दों का प्रयोग किया जाता है नंबर बी, डायरी कितने कितने दिनों की लिखी जाती है डायरी प्रतिदिन साप्ताहिक प्राक्षिक अथवा मासिक आदि दिनों की लिखी जाती है नंबर तीन डायरी लेखन करते समय किन किन बातों से बचना चाहिए डायरी लिखते समय आलोचना टीका टिप्पणी काल्पनिकता चित्रात्मकता अनावश्यक विस्तार से बचना चाहिए नंबर चार डायरी लेखन में किन बातों का स्पष्ट उल्लेख होना चाहिए डायरी लेखन में स्थान तिथि घटना या तथ्य का स्पष्ट रूप से उल्लेख होना आवश्यक है नंबर पाँच डायरी और आत्मकथा में क्या अंतर है डायरी हर रोज लिखी जाती है आत्मकथा जीवन में एक बार लिखी जाती है डायरी में रोज की छोटी मोटी बातें लिखी जाती है आत्मकथा में जीवन के बड़े प्रसंगों का दर्शाया जाता है डायरी से हम क्या जान सकते हैं डायरी से हम जीवन में घटी घटना की जानकारी जान सकते हैं प्रश्न बेक नंबर एक अगर आपको मोबाइल पर फोन पर अपने मित्र एसएमएस द्वारा बधाई संदेश भेजना है तो आप क्या लिख लिखेंगे तो तेमनों जवाब अलो नंबर बे आपने इस बार छुट्टियों के क्या क्या किया यहां आपने मित्र को कंप्यूटर पर ईमेल द्वारा बताया हो तो आप क्या लिखे गे तो जवाब तेलो जो ते अको प्रश्न प्रारूप के आधार स्वास्थ्य अधिकारी को शिकायती पत्र लिखे પ્રશ્ન ત્રણ બ બીમારી કે કારણ આવશ્યક કે લઈએ કક્ષા શિક્ષકો પત્ર લખીએ તેમનો જવાબ પણ અહીં તમને એટલે કે પત્ર લખી અને આપેલો છે જે તમે જોઈ શકો છો પ્રશ્ન ત્રણ ક ગ્રીષ્મ કી છુટીઓ મેં મિત્ર મિત્રકો અપને ગાઉ આમંત્રિત કરને હેતુ પત્ર લીખીએ प्रश्न चार और निम्नलिखित विषय पर डायरी लिखिए नंबर एक अपने किसी एक दिन के अनुभव का विवरण नंबर बे पाठशाला में आज का दिन प्रश्न नंबर पांच निम्नलिखित परिच्छेद का मातृभाषा में अनुवाद कीजिए तो ये तुमने अनुवाद पढ़ा पहले जय जब मैं ही जो इशाकों जो प्रश्न छह और निम्नलिखित પ્રાશંસકીય કો પટકર સમજીએ પ્રશ્ન છ બી શબ્દો કા વાક્ય પ્રયોગ કીજે તો વિદ્યાર્થી મિત્રો ફરી આપણે મળીશું બીજા વિષયની નવી સ્વ અધ્યયન પોથીના સંપૂર્ણ સોલ્યુશન સાથે આ વિડિયોની લિંક તમે તમારા મિત્રો દોસ્તોને જરૂરથી શેર કરજો જેથી તે લોકોને આ સોલ્યુશનનો લાભ મળી રહે